क्यों जिम की 90% सुबह इतनी पागलपन वाली होती है। चलो देखते हैं उसकी नई पंगा। जिम ने एक हाईटेक अलार्म क्लॉक खरीदा ताकि वो समय पे उठ सके, लेकिन पहली ही सुबह घड़ी ने इतनी जोर से आवाज की कि उसकी बिल्ली विस्कर्स हवा में उछल के पलटी मार गई। विस्कर्स सीधा जिम के मुंह पे गिरी और उसे झटके से जगा दिया। जिम बिस्तर से उठा और कपड़ों के ढेर पे ठोकर खा के गिर गया। जैसे तैसे उठा तो देखा विस्कर्स आराम से उसके तकिए पे बैठी है। कहानी की सीख, कभी कभी अपनी मेहनत किसी भी गैजेट से बेहतर होती है। सिंपल रखो दोस्तों।